वेलकम बैक टू माय चैनल। आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ कि माइक्रोवेव में हम धनिया कैसे सुखाएं और ये काफ़ी समय तक इसको स्टोर कैसे करें। तो सर्दियों का मौसम है, धनिया बहुत अच्छा आता है और बहुत सस्ता भी मिलता है। लेकिन जब गर्मियाँ होती हैं कई बार इतना महंगा धनिया होता है कि हम कई बार ख़रीदना नहीं चाहते। तो इस टाइम अगर आप मैं एक मेथड बताऊँगी माइक्रोवेव में, आप अगर उसको सुखा के स्टोर करेंगे तो आपका कम से कम 5 से 6 महीने तक आराम से चल जाता है। धनिया हमारी सब्जियों में, हर प्रकार की सब्जियों में डाला जाता है और इसके बगैर हमारी सब्जियां अधूरी सी लगती हैं। तो हम परांठे बनाएं, चाहे कोई सब्जी बनाए, कोई डिश बनाए, तो उसमें बहुत ज़रूरी होता है। चटनी बनाने के लिए भी ये काम आता है। तो ये इसके लिए धनिया बहुत ज़रूरी हर्ब है, हमारे इंडिया में बहुत यूज़ होता है। तो आपको पता ही होगा। इसी तरह का प्रकार हम मेथी, पुदीना सब कुछ सुखा सकते हैं। जो मैं एक मेथड आपको बता रही हूँ। ये देखिए, मैंने धनिया लिया था, एक बड़ी गड्डी ली थी, धो के उसको अच्छी तरह से 3-4 बार धो के उसकी मोटी डंडियाँ उतार दी थी मैंने। और ये मैंने इसको ये ब्रिक ब्रिक डंडियाँ रहने दें तो ज़्यादा अच्छा होता है, इसमें फ्लेवर होता है। ये मैंने साफ़ करके अच्छी तरह से धो के इसको थोड़ा सुखा लिया है। कम से कम 4 से 5 घंटे इसको ऐसे रख दिया है धो के। ऐसी टोकरी में आप रख सकते हैं ताकि इसका पानी सारा निकल जाए। आप इसको धूप में भी सुखा सकते हैं, लेकिन उसका उसमें ये होता है कि रंग उसमें पीला पड़ जाता है धनिया का। अगर हरा रंग चाहिए तो आपको माइक्रोवेव में सुखाना चाहिए। तो ये आप क्या करेंगे, सबसे पहले हम ऐसी कोई ओवन प्रूफ जो होती है, माइक्रो प्रूफ प्लेट ले लेंगे। तो उसमें हम ये अपना जो धनिया ऐसे फैला के रख देंगे, जैसे मैंने ये रखा हुआ। ये एक गड्डी धनिया था, आधा मैंने ये रखा, आधा मेरा उधर पड़ा है। तो अब इसको माइक्रोवेव में पहले हम 3 मिनट के लिए इसको हाई पावर पे हम 3 मिनट के लिए रखेंगे। स्टार्ट कर दिया। हम जिस पे खाना गर्म करते हैं वो वाला माइक्रोवेव मोड होता है, उस पर रख देंगे। 3 मिनट के बाद हम इसको निकालेंगे, पलटेंगे, फिर हम देखेंगे हमारा कितना हुआ है। तो कम से कम 6 से 8 मिनट लगते हैं ये धनिया सुखाने में। तो मैं अभी आपको दिखाती हूँ। ये देखिए 3 मिनट होने को है। अब हम इसको निकालेंगे, फिर मैं आपको दिखाती हूँ। ये आप देख सकते हैं अभी इसमें नमी है, तो इसलिए अब हम 3 मिनट इसको और रखेंगे। इसको साइड चेंज कर देते हैं। अब मैं इसको 3 मिनट और रखती हूँ, फिर मैं आपको देखिए। अब 3 मिनट मैंने और रखा था, अब ये टोटल 6 मिनट हो जाएंगे। अब हम इसको निकाल के देखते हैं, फिर मैं आपको दिखाती हूँ ये कैसे हमें क्रिस्प हो जाती है। और ऐसे ही आप पुदीना और ये मेथी वगैरह सुखा सकते हैं। ये आप देख सकते हैं, ये बिल्कुल हमारी सूखी है। 6 मिनट हो गए। अगर आपको लगे कि अभी नहीं है तो आप 1 मिनट और रख सकते हैं। अपने अपने ओवन के ऊपर डिपेंड करता है, पावर के ऊपर, तो कितनी जल्दी करती है। ये आप देख भी सकते होंगे, आवाज़ से भी सुन सकते हैं। ये देखिए कितनी जल्दी हमारा धनिया जो है ये सूख गया है, ड्राई हो गया। इसको इस छन्नी में भी छान के ये जो रख सकती हैं, कि मोटी मोटी अगर ये डंडियाँ होती हैं कई बार पसंद नहीं आती। ये देखिए, ये हमारा क्लियर पाउडर निकल के आ जाएगा। अब मैंने थोड़ी मात्रा में बताया आपको, आप ज़्यादा मात्रा में लेके इसको सुखा सकते हैं। बस आपको ध्यान ये रखना है, पहले इसको अच्छी तरह धो के 2 से 3 घंटे ऐसे छन्नी में रख दें, पानी निकल जाए। उसके बाद इसको माइक्रोवेव करेंगे तो बड़ी जल्दी, बड़ी इजीली हो जाएगा। ये देखिए, ये मोटे मोटी डंडियाँ हमारी निकल गई हैं। ये हमारा पाउडर बनकर तैयार है। टाइट डब्बे में भर के रख सकते हैं। और इसको गर्मियों के मौसम में जब महंगा बहुत होता है धनिया, तो आप उसमें यूज़ करते हैं, अपनी सब्जियों में, अपनी डिशेस में बनाइए और ऐसे मेरी टिप अपनाइए। ये देखिए अभी इतना अच्छा हरा धनिया आ रहा है, लेकिन जब गर्मियों में हमारे बहुत कम मिलता है
कई बार तो बहुत महंगा होता है। तो आप इस टिप से आप ये हर्ब सुखाएंगे, मेथी भी सुखाएंगे ऐसे, पुदीना भी, तो आपकी लाइफ बड़ी इजी हो जाएगी। और बड़ा बनाइए, खाइए और मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू, धन्यवाद।